आगे मत जा। बस बस बस। ऋचा जी ऋचा जी ऋचा जी ऋचा जी ऋचा जी ऋचा। हाय मैम। मैडम जी उधर रुकिए थोड़ा, 1 मिनट और बारिश। ये छाता हटा दो ना, बारिश इतना है नहीं। बस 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 मैडम जी रुकिए। पीछे पीछे अंदर आ जा, अंदर आ जा बेटा। आई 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 अंदर आई अंदर आई अंदर। अरे माइक मैम थोड़ा थोड़ा आगे आइए ना मैडम जी। या थैंक यू। I think let's do a little outside in the rain. श्योर चलिए आइए Nice. आइए, आ सकते हैं यहाँ पे, आइए ना। मैडम खुद बोल रहे हैं मैम। Yeah. खुद बोलते हैं और खुद चला जाता बस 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 बस। है। बस बारिश में मजे। छतरी पकड़ के खड़ा ना। Chhatri, you'll give me 1 minute. मैडम जी I'll take it now. It's getting strong. छाते में ना अलग ही हो जाएगा तू तो यार। मैडम जी सामने। चलो हो गया। वेट वेट वेट। और चल के आने दो ना। ओके थैंक यू मैडम जी, आइए आइए चल के आइए। वेट वेट आस्ते आस्ते आ जाओ। आइए थैंक यू मैम। Thank you. Bye. Hold on, we'll also pose quickly for a photo. Come. Abhi, lena. Okay, done. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much. You want to? Okay. Is it done? Yes. चलो थैंक यू। फोटो चाहिए, इसकी फोटो चाहिए। Bye. मैडम जी यहाँ पे भेजा जी अच्छा नाम अभी रोज मिलने वाली है तुम लोगों को रोज की। जा एक दे दो। अरे ये कल नेक्स्ट टाइम बोल। थैंक यू।